हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। अगर आप सर्दी ज़ुकाम, सीने में कफ और कमर दर्द और हाथ पैरों के दर्द से परेशान हैं तो मैं आपको एक रेमेडी बता रही हूँ। तो ये देखिए, छुहारे लिए मैंने। ये सूखे छुहारे आपको किसी भी परचूने की दुकान पे मिल जाएंगे। 15 से 16 छुहारे लेंगे और 100 ग्राम बादाम ले लेंगे और इनको भिगो देंगे। मैंने ये 8 घंटे के लिए भिगो दिया था। आप रात में भिगो दें तो आप सुबह रेमेडी बना सकते हैं। और ये 2 छुहारे और 4 बादाम 1 गिलास दूध के लिए काफ़ी होते हैं। आपको एक ही दिन में इसका फ़र्क पता चल जाएगा अगर आप इस तरह से बनाकर पिएंगे तो मैं 1 हफ्ते का आपको बनाना बता रही हूँ ताकि ये रोज़ रोज़ आपको भिगोने और पीसने का झंझट नहीं होगा। तो ये देखिए, बादाम भी अच्छे से भीग गए हैं। अब ये देखिए कितने सॉफ्ट हो गए हैं छुहारे। इनका ये ऊपर का सूखा सा हिस्सा हटा देंगे और फिर इनको कट कर लेंगे और ये सब छुहारों की गुठली को इस तरह से निकाल देंगे। इस तरह से कट कर लीजिए। सारे छुहारों की गुठली निकालकर अब इस तरह से कट कर लें। और इस तरह से हमेशा हर सर्दी में दूध बनाकर, पहले के लोग तो हर सर्दी में पीते थे, तो ये दवाइयाँ लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। और बिना दवाई के आपकी ये सर्दी ज़ुकाम कफ खांसी सब ठीक हो जाएगा। तो ये बादामों का छिलका निकाल देंगे। ये देखिए, मैंने बादामों का छिलका निकाल दिया और खजूर को कट कर लिया, छुहारों को। अब ग्राइंडर जार लेंगे तो उसमें बादाम और छुहारे डाल देंगे। इनका आपको बारीक सा पेस्ट बनाना है। और अगर ये इसी तरह से नहीं पीसते तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल दें। और पानी मैंने इसमें वही यूज़ किया है जिसमें मैंने बादाम और छुहारे भिगोए थे। ये देखिए, अभी बारीक नहीं पिसा है। तो अब इसमें जिसमें बादाम और छुहारे भिगोए थे वही पानी इसमें थोड़ा थोड़ा डालेंगे। पानी इतना ही डालना है ताकि वो बारीक सा पेस्ट बन जाए। एक साथ सारा पानी नहीं डालें। और ये देखिए, मैंने थोड़ा सा पानी और डाला है और इसको वापस ग्राइंडर जार में पीस लेंगे। अभी इतनी बीमारियां चल रही हैं और सर्दी तेज़ पड़ रही है तो ये ज़रूर आपको इस तरह से दूध बनाकर पीना चाहिए। इम्यूनिटी बहुत ही मज़बूत हो जाती है। आप बच्चों को भी पिला सकते हैं। बच्चों को आप आधा चम्मच 1 कप में पका करके पिला सकते हैं। देखिए, पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। अब इसको निकाल लेंगे। अब इसको कैसे और कब इस्तेमाल करना है मैं आपको आगे बताऊंगी। इससे आपका कमर दर्द, घुटनों का दर्द, हाथ पैरों की कमज़ोरी, थकान अगर आपको रहती है तो इससे आपको ताकत भी मिलेगी और सर्दी ज़ुकाम से बचाव भी होगा। तो ये देखिए, पेस्ट बनकर तैयार है। अब इसको आप एक कांच के जार में ट्रांसफ़र कर लें। इसको आप 7 दिनों के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। अब इससे दूध कैसे बनाना है वो आपको मैं बताती हूँ। ये मैंने एयरटाइट जार में इसको फ्रिज में 7 दिनों के लिए स्टोर कर सकते हैं। अब ये देखिए, बनाना मैं आपको तरीका बताती हूँ कि आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है। तो 1 कप दूध लेंगे। 1 से 1.5 कप आप दूध ले सकते हैं ताकि ये थोड़ा पकने के बाद थोड़ा दूध भी सूखता है। और इसमें 1 इलायची का पाउडर डाल देंगे।
इससे बहुत ही अच्छी खुशबू होती है और इलायची के भी बहुत से फ़ायदे हैं। अब ये 2 चम्मच ये जो पेस्ट बनाया था इसको डाल देंगे, इसको मिला दें। और इसमें चीनी डालने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि छुहारे तो वैसे ही कुदरती उसमें मिठास होती है, और अगर आप चाहें तो 1 चम्मच डाल सकते हैं। अब ये देखिए मेरे पास गीली हल्दी है, जो कि अभी ताज़ी हल्दी खूब सर्दियों में आई हुई होती है, तो आप चाहें तो ये ले लें क्योंकि इसके फ़ायदे भी सूखी हल्दी से कई गुना ज़्यादा होते हैं। तो अगर आपके पास हो तो आप ये 3-4 स्लाइस इसकी दूध में डाल दें, और ना हो तो आप चौथाई चम्मच सूखी हल्दी डाल सकते हैं, सूखी हल्दी का पाउडर। अब इसको 10 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। अब ये देखिए हमारा दूध 10 मिनट पक चुका है और बिल्कुल तैयार है। आप इसमें कप में निकाल लें इसको, और रात को सोने से पहले आप इसका 1 गिलास पीकर सोएं, तो आपकी सर्दी ज़ुकाम और घुटनों के दर्द की सारी परेशानी दूर हो जाएगी। और जितने भी फ़ायदे हैं आपको रात में लेने में ज़्यादा फ़ायदा होगा इसका। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।